प्रिय दोस्तों, आज मैं करेला बना रही हूँ। इसके लिए मैंने आधा किलो करेला और 800 ग्राम प्याज लिए हैं। अब मैं इस करेले को छोटे छोटे पीस में काट लूँगी और बिल्कुल नए अंदाज में बना रही हूँ। तो मैंने करेलों को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इनको ताकि इनका कड़वास दूर हो जाए, मैं इनको थोड़ा थोड़ा नमक लगा देती हूँ और आधे घंटे के लिए इनको रख देती हूँ। अच्छे से मैंने इन करेले के टुकड़ों को अच्छे से धोकर पोंछ लिया है सूखे कपड़े से। अब मैं इनको तेल में फ्राई करने जा रही हूँ। अब हम करेलों को फ्राई करने के लिए कढ़ाई में तेल डाल रहे हैं और तेल गर्म होने पर करेलों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हमारा तेल गरम हो चुका है। इसके अंदर फ्राई करने के लिए करेले डाल रही हूँ। इस तरह हम करेलों को अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। अब हमारे करेले बिल्कुल भूनकर लाल फ्राई हो चुके हैं। मैं इनको निकाल रही हूँ। हमारे करेले बिल्कुल स्वादिष्ट बनेंगे, बिल्कुल भी कड़वे नहीं रहेंगे। मैं बचे हैं तेल में 1 चम्मच जीरा भून रही हूँ, 1 चम्मच सौंफ, थोड़ी अजवाइन और थोड़े से दाने मेथी के गरम कर रही हूँ। फिर हम इसके अंदर साबुत धनिया, 1 चम्मच साबुत धनिया, 1 चुटकी हींग। अब हमारे मसाले भून गए। अब भी मैं इसके अंदर थोड़ा अदरक, थोड़ा लहसुन भून रही हूँ। हमारे मसाले पक गए। फिर हम इसके अंदर प्याज भून रही हूँ। फिर मैं इसके अंदर 1.5 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच लाल मिर्च, 2 चम्मच नमक डाल रही हूँ। 5-6 कटी हुई हरी मिर्च, फिर हमें इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। दो चम्मच धनिया पाउडर डाल देकर हमको इन्हें थोड़ा थोड़ा लाल भून लेना है। अब हमारे मसाले बिल्कुल पककर अच्छी तरह तैयार हो चुके हैं। अब हम इसमें करेला डाल लेते हैं। अब मैं ऐसे इसमें
हम इसके अंदर करेले डाल रहे हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और थोड़ा हमने इमली ली है, इसको 20 ग्राम इमली ली है, इसमें इमली डालेंगे अभी। यदि आपके पास आम का अचार हो वह भी डाल सकते हैं, इससे हमारे करेले बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। अब हम इनको आधे घंटे तक धीमी गैस पे भूनते रहना है। अब हमारा करेला पककर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब हम इसमें 1 चम्मच गरम मसाला डाल लेते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इस गैस को बंद कर देते हैं और मैं इसको सर्व कर रही हूँ। देखो, देखने में हमारी रेसिपी कितनी अच्छी लग रही है। ये आप इसे टेस्ट कीजिए और लाइक कीजिए, देख कर कहिए कि कैसा है, और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।